होगा कि नहीं होगा, ये भी आप उनसे पूछ लीजिएगा। मेरा सवाल ये है कि उनको झूठ बोलने की आदत है और मीडिया के स्पेस में वो किस तरह से बने रहना चाहते हैं। बेबुनियाद लगातार आरोप लगाना, दिल्ली की जनता को धोखा देना, दिल्ली की समस्याओं से भागना और उसमें ये पोर्ट्रे करना कि वो बहुत गरीबों के मसीहा हैं, वही केवल एक दिल्ली में सच बोलने वाले हैं। इससे पहले वो आज कह रहे थे कि आम आदमी के विधायकों को हम तोड़ रहे हैं, उसके बाद वो कहने लगे कांग्रेस के लोगों को तोड़ रहे हैं, और ये 20 करोड़ का फिगर पता नहीं कैसे उन्होंने इसको इवैल्यूएट किया, ये भी जरा उनसे पूछ लीजिएगा। ये तो 100 करोड़, 50 करोड़, 10 करोड़ भी हो सकता था, और कहाँ कैसे हुआ इसकी जानकारी आप प्रूफ जरूर पूछेगा कि आफ्टर ऑल व्हाट इज द प्रूफ, हाउ ही इज सेइंग। हमारे पास तो कुछ ऐसा है नहीं, मैं पार्टी का प्रेसिडेंट हूँ, मैं तो किसी के संपर्क में हूँ नहीं, ना तो किसी आम आदमी के विधायक को जानता हूँ और ना ही किसी कांग्रेस के विधायक को जानता हूँ। और इस तरह की बातें करके दिल्ली में सनसनी फैलाना और मीडिया में लगातार चर्चाओं में बने रहना, ये उनकी पुरानी आदत है, झूठ झाट बोलते रहते हैं राजनीति के हिसाब से, उनकी आदत है। Well, there you go. The Aam Aadmi Party alleging horse trading, even as the BJP looks all set to form the government. It is a stake claim to form government in the national capital. Sources telling our channel that the MLAs have conveyed to the party leadership to find ways to form government. They are not ready for fresh elections. Take a listen to a reaction coming in from the Congress. Vidhan Sabha chunav ke liye puri tarah majbooti se shakti ke saath taiyar hai. और कांग्रेस की प्राथमिकता इस वक्त दिल्ली में सरकार बनाना या नहीं बनाना नहीं है, बल्कि हमारी प्राथमिकता महंगाई, बिजली पानी से लोगों को राहत दिलवाना है। लेकिन आपके विधायकों की बात आ रही है कि वो टूट के शामिल हो सकते हैं। कांग्रेस पार्टी किसी कीमत पर भारतीय जनता पार्टी को और आप पार्टी को समर्थन नहीं देगी। सरकार बनती है बने, नहीं बनती है ना बने। लेकिन आपके विधायक जो है कांग्रेस छोड़कर उधर शामिल होने की बात, मैंने कहा है। अब ये कौन इस बात को कह रहा है मुझे इसकी जानकारी नहीं है, लेकिन मैं कांग्रेस पार्टी की तरफ से ये कहना चाहता हूं कि कांग्रेस भाजपा जैसे सांप्रदायिक दल को किसी कीमत पर समर्थन नहीं देगी। Aishwarya joining us with more on the story. The BJP rubbishing all allegations being made by the Aam Aadmi Party, Aishwarya. Well, that's right, Anand, but at the end of the day, what we are being told that the BJP Delhi MLA delegation has met two of their senior leaders, one being the Delhi in charge, Nitin Gadkari, and then their national president, Amit Shah. And they have made it very clear that they have support from 10 Congress MLAs who are ready to change sides, and that they are not getting into any kind of horse trading. Thus, they would prefer if the BJP national leadership allows them to rather form the government in Delhi, because they presume at this point of time they would not want to go into a fresh election. They will get the numbers. They are not getting any kind of support from the Aam Aadmi Party, which could really irk certain leaders within the BJP top leadership. Six MLAs of the Congress, that is what we are being told by our sources, are going to give support to BJP. They are ready to shift sides. That is what the BJP is claiming. But at this point of time, there is still another rather feel within the BJP which feels, or rather which is not still not satisfied. They feel that by breaking into Congress or by getting these six MLAs from Congress, this will set a wrong precedent and the impact will come on to the national government, which is something... You know, we just heard... So there are two aspects you're talking about. On the one hand, we heard Satish Upadhyay, the state BJP president in the capital, rubbishing all allegations made by Aam Aadmi Party that BJP is indulging in horse trading. On the other hand, you're saying there is a division of opinion within the BJP itself on whether to stake claim to form the government with support of these MLAs who are ready to defect from the Congress or to push for fresh elections. Well, that's right, Anand, because it has been there for a while now, but this time around they have been able to get support of their state in charge, that is Nitin Gadkari. The final decision needs to come from the new national president, that is Amit Shah, that whether they should go ahead or not. They have said that they have support from six Congress MLAs that we have been stating, our sources are claiming, and they have also chosen as a consensus candidate for the chief minister. If BJP forms the government, it could very well be Jagdish Mukhi, who has been the state in charge of Haryana and has been rather overlooking Delhi politics for the last three decades. So yes, he is a senior leader when we talk about Delhi politics and within BJP. But at the end of the day, final decision to be taken by the new party president, Amit Shah, and it's only after a green signal from him, the BJP Delhi delegation will state claim to form the government in Delhi. Well, thanks for that, Aishwarya. Let's take a listen to the allegations being made by the Aam Aadmi Party. Here's Ashutosh speaking. देखिए, निर्दलीय विधायक अगर समर्थन देना चाहे वो एक अलग मसला हो गया, लेकिन जिस तरीके से दूसरी पार्टी को विधायकों को खरीदने की कोशिश बीजेपी बेशर्मी के साथ कर रही है, मुझे लगता है ये देश के लोकतंत्र का मखौल उड़ाया जा रहा है, संविधान के साथ एक बड़ा मजाक हो रहा है। इस विधानसभा को फौरन भंग किया जाना चाहिए।
और अगर भंग नहीं होती है तो कहीं ना कहीं जो दिल्ली के लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब हैं, आने वाले दिनों में जब इतिहास इस बात का विमर्श करेगा, जब आकलन करेगा, तो कहीं ऐसा ना हो कि उनकी साख पर कहीं किसी तरीके इसको बट्टा लगे। मैं इस धूड़ी के बारे में क्या बात करूं, मैं इस तरीके की बात करने वाले लोगों की टिप्पणी करना मैं अपना अपमान समझता हूं, और मुझे नहीं लगता कि मैं जो इस बारे में कोई टिप्पणी करूं। नहीं, आरोपों की बात नहीं है, सच्चाई ये है कि आम आदमी पार्टी के हर विधायक को संपर्क किया जा रहा, 20-20 करोड़ रुपए उनको देने के ऑफर किए जा रहे हैं। ये आज से नहीं हो रहा, ये पिछले 2-3 महीनों से लगातार ये प्रक्रिया चल रही है। लेकिन जब वो मुंह की खा रहे हैं, जब वो अपने मकसद में कामयाब नहीं हो पा रहे हैं, तब वो इस तरीके की हरकतें कर रहे हैं, और ये कोई नई बात नहीं है। बीजेपी विधायकों सांसदों को खरीदने के लिए मशहूर रही है। जरा कर्नाटक में जाके एक बार देख लें, उत्तर प्रदेश के बारे में कल्याण सिंह की सरकार थी तब देख लें, झारखंड के अंदर जब अर्जुन मुंडा और मधु कोड़ा की सरकार बन रही तो उस वक्त देख लें, इवन कि गुजरात के अंदर जब शंकर सिंह वाघेला और नरेंद्र और केशुभाई पटेल का झगड़ा चला तो उस वक्त भी देख लें कितने विधायकों सांसदों को खरीदा गया है। इसके लिए मुझे इतिहास में जाने की जरूरत नहीं है। Much speculation about the formation of the government in Delhi. Is the Bharatiya Janata Party almost ready and is the government formation almost imminent? Joining me is Satish Upadhyay, who is the new Bharatiya Janata Party Delhi president. Mr. Upadhyay, what is the Bharatiya Janata Party strategy? Because we are told through our sources within the party that the party is almost ready now. In fact, the MLAs of the party have conveyed to Mr. Nitin Gadkari that they are ready not just for the elections but to form the government. नहीं, मुझे मालूम नहीं आप कैसे कह रहे हैं। मेरे तो पार्टी से कंसल्टेशन लगातार हो रही है। यस्टरडे आई मेट विद माय एमपीज एंड टुडे विद माय एमएलएस, और उनके जो व्यू हैं वो डिफरेंट डिफरेंट इश्यूज पर हैं। इट इज़ नॉट ओनली द पार्टी गवर्नमेंट फॉर्मेशन बट करंट सिनेरियो इन दिल्ली, व्हाट इज़ गोइंग ऑन। और उनसे बहुत सारी बातें हमारी उनसे हुई हैं, पार्टी के कोऑर्डिनेशन को लेकर के, जो गवर्नेंस है उसको लेकर के। दे आर फेसिंग लॉट ऑफ प्रॉब्लम्स फ्रॉम ब्यूरोक्रेसी, बहुत सारी चीज़ें हैं जिसके बारे में हम उनसे बातचीत कर रहे हैं। लेकिन सरकार बनाने के ऑप्शंस आप सब लोगों को मालूम है, बार बार ये स्पेकुलेशन है कि हम सरकार बनाने जा रहे हैं। अभी एट प्रेजेंट देर इज़ नो सिचुएशन लाइक दिस। अभी एलजी ने किसी को कॉल नहीं किया, एलजी ने हमसे कोई बात नहीं की है, और हम लार्जेस्ट एक दल हैं जो सबसे बड़ा नंबर हमारे पास है। ऐसी कोई सिचुएशन आएगी देन डेफिनेटली एक कलेक्टिव डिसीजन जो भी उसमें लेना होगा, एक जो पॉइंट ऑफ व्यू एमएलएस का है, एक पॉइंट ऑफ व्यू एमपीज का है, एंड देन वी विल हैव टू डिस्कस विद अवर सीनियर लीडर्स। तो उसमें जो भी कलेक्टिव इशू निकल करके आएगा और कंसेंसस आएगा, उसके बेसिस पर ही हम कुछ आपको कह सकते हैं। यू से दैट देयर हैज बीन नो कॉल दैट हैज बीन टेकन बाय द भारतीय जनता पार्टी, बट सी इफ द लेफ्टिनेंट जनरल इन दिल्ली डज इनवाइट यू टू फॉर्म द गवर्नमेंट, व्हाट विल बी द बीजेपी स्टैंड? नो, डेफिनेटली अगर वो हमको बुलाते हैं, विल थिंक अबाउट इट। हमारे पास नंबर नहीं है, वी डोंट हैव द मेजोरिटी विद अस, बट इसके लिए क्या होगा देन फ्यूचर विल टेल। आई विल हैव टू आस्क माई ऑल सीनियर्स एंड एवरीबडी, देन कलेक्टिव जो भी डिसीजन होगा वो आपके सामने आएगा। बट देयर इज ऑल्सो स्पेकुलेशन अबाउट 6 MLAs. This has been going on for a very long time, that there are 6 MLAs who might be ready to support the Bharatiya Janata Party, perhaps from outside or maybe even join the party. What would be the BJP's stand if there are indeed 6 MLAs from the Congress or the Aam Aadmi Party who join BJP? Will the BJP form the government? So I am not aware about this. I don't know. I have not met anybody. ना ही मेरी किसी से बात हुई है, ना ही मैं किसी को मिला हूँ, लेकिन अभी तक कोई बातचीत नहीं हुई है। लेकिन इस तरह की सिचुएशन आती है तो उसके बारे में मैंने कहा कि एक कलेक्टिव व्यू सबका जो भी होगा डेफिनेटली वो हम पार्टी की तरफ से आपको देंगे। सतीश उपाध्याय, दे आर ट्राइंग टू प्ले डाउन द एंटायर डेवलपमेंट दैट वी आर गेटिंग हियर। सोर्सेज क्लियरली सेइंग दैट द बीजेपी वेरी कीन टू ट्राई एंड टेक क्लेम टू फॉर्म द गवर्नमेंट इन द नेशनल कैपिटल। दे आर कॉन्फिडेंट ऑफ सपोर्ट ऑफ 6 Congress MLAs हु आर विलिंग टू स्विच ओवर। But we'll keep you abreast of the developments in the capital. For the moment, a quick check of some other national news.